डिस्प्ले पीसीबी को फुल नीचे करके कस्टमर को बोलना पड़ेगा, डिस्प्ले लाइन नहीं आ रहा है, बहुत दिन से गिरा हुआ था बोल रहा कस्टमर का। तो कोई एंड्रॉइड मोबाइल भी काटा हुआ नहीं मिला हमको, देख सकते हैं डिस्प्ले लाइन नहीं आया। तो पहले इसको स्विच को चेक करता है, करके दिखाता है तो डिस्प्ले की लाइन नहीं आ रहा है। ये स्विच इसको कैसे चेक करेंगे, तो उसको ये दो क्लिप दिया हुआ है, दोनों क्लिप में कंटिन्यूटी में चेक करना है। मीटर लगा चुका है कंटिन्यूटी में, तो एक ये लग चुका है, दूसरा कंटिन्यूटी आ रहा है। दोबारा से इसमें देके देखेंगे।